उन्नाव में विधायक गुर्गे ने पत्रकार को फोन कर धमकी दी, जिसका ऑडियो अब वायरल हो रहा है। शहीद स्मारक निर्माण में खराब सामग्री के इस्तेमाल पर आवाज उठाई थी। ब्लॉक परिसर स्थित शहीद स्मारक स्थल पर क्षेत्र पंचायत निधि से कराया टाइल्स का काम हो रहा था। निर्माण कार्य में मानकों के अनुरूप मोरंग की जगह डस्ट का इस्तेमाल किया गया। वहीं ऑडियो वायरल होने के बाद पत्रकारों में रोष है। हाँ, क्या कौन नौटंकी है तुम्हारी दिखा रहा हो? पहले देखो, पहले ग्रुप में कौन नौटंकी है? अरे यू देखो तो तुम क्या नहीं कर रहा हो? ब्लॉक वाला तो ब्लॉक का काम है ना, को करा रहा है काम? हम करा रहे हैं, तुम निकालो जो उखाड़े वो उखाड़ लीनो। हम चैलेंज दे रहे हैं तुमका, हम तुमका चैलेंज तो वही पत्रकारिता चैलेंज दे रहे हैं। पूरा उखाड़ लो। ठीक, सुनो चैलेंज दे रहे हैं तुमका। तुम यार हमारे साथ खेल खेल लो। तुम्हारे घर परिवार का रिश्ता सब बाहर मिला दी तुम। खेत पंचायत की बात हो रही, तुम्हारे साथ खेल, हम कौन खेल रहे? अरे खेल बिल्कुल खेल रहे। एका को है, एका को करा रहा यार, हमका को करा रहा है यार, हमका का बता करावा होगा। हुए बैठती हो, हुए उठत जो ब्लॉक के धज्जी उड़ायो। ब्लॉक नहीं, ब्लॉक का हमका गठरी बंधाते थे का, तो ब्लॉक के हम कोनो बिके लिखो और लिखो तो दूसरा लाइन और लिखो। ठीक, जब सीडीओ पहुंच जाए वही जांच कर रहे हैं। ठीक है, ठीक है, वो खुद देखिए गुणवत्ता क्या कर रहे हैं। ठीक।